अरे कहना क्या चाहते हो? तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस आपको कुछ इस प्रकार से काट लेना है। तो गाइस ये 3 बन चुके हैं, अभी एक और बनाना है 5। एक तो इतना छोटा बनाना है क्योंकि वो आगे लगेगा वैसे। तो हम क्या बनाए, सूरज बनाए या फिर चोंगे? तो गाइस मैंने दोनों टाइप बना लिए। आपको ऐसा कार्डबोर्ड काट देना है। मेरा एक टाइप तो ये बन गया है जोंटियर का। अच्छा भली मत बनाओ, अगले व्लॉग में टन बनाएंगे तो वो भी बनाते हैं अपने। हाँ तो एक बात मैं भूल गया आपको बताने का कि ये मेरा फर्स्ट व्लॉग है। क्या बोला तूने? यही पहले क्या बोला? चल तो गाइस दोनों टाइप तो हमारे बन चुके हैं, तो भी हम जल्दी से स्टेप काटते हैं। फिर चारों टाइप हम हमारे बन गए। तो अब हम करने जा रहे हैं पार्ट। पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS बनो।